Hello guys, I am Anish Malik here with another captivating fact. So today's fact is the phenomena behind why we sneeze. हम चीखते क्यों हैं? हम चीखते इसलिए हैं हमारे सराउंडिंग में हमारे आसपास बहुत सारे डस्ट पार्टिकल जमा रहते हैं। तो जब भी हम सांस लेते हैं वो सारे के सारे डस्ट पार्टिकल हमारे नाक के अंदर चले जाते हैं, पर वो बिल्कुल हमारी लंग्स में नहीं जाते हैं। हमारे जो नोज के एयर हेयर्स होते हैं वो उन्हें रोक लेते हैं और इसलिए हम चीखते हैं। तो जब भी हम चीखते हैं उसकी स्पीड 100 माइल्स पर आवर की स्पीड होती है। इज इट अमेजिंग? और हम सिर्फ इसलिए नहीं चीखते हैं क्योंकि हमारे डस्ट पार्टिकल हमारे अंदर चले जाते हैं, हम इसलिए भी चीखते हैं क्योंकि हमें कोल्ड हो जाता है। कोल्ड एक वायरस होता है जो हमारे सराउंडिंग में रहता है, पर वो बहुत ही कम हमारे अंदर जाता है। स्पेशली वो सर्दियाँ जब विंटर्स आती हैं हमारे नाकों के अंदर तब जाता है, लेकिन उसे हमारे हेयर्स नहीं रोक पाते हैं, इसलिए वो हमारे लंग्स में चला जाता है और हमें कोल्ड हो जाता है। अगर आपने कुछ नया सीखा हो तो प्लीज चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट कर देना। थैंक यू वेरी मच।